हाय गाइस, तो मैंने मीशो से ऑर्डर करी है बहुत ही प्यारी सी लहंगा एंड बहुत ज़्यादा सुंदर है एंड काफ़ी डिफरेंट भी है। मुझे इसके साथ रिसीव हुई है कुर्ता एंड इसका स्कर्ट काफ़ी ज़्यादा प्यारा सा कलर है, मेहंदी के लिए परफेक्ट एंड बहुत हैवी वर्क है। फ्री साइज़ में है, एक्सेल भी आप कह सकते हो। प्राइस सिर्फ 1400 पड़ी है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा वर्क है इसमें एंड स्कर्ट में भी काफ़ी ज़्यादा फ्लेयर था, कैन भी लगी हुई थी एंड बॉर्डर भी बहुत हैवी था। बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है पहनने पे, एज यू कैन सी कितना ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। इसका फुल हॉल वीडियो मैंने बनाया है, वहाँ से आप प्रोडक्ट लिंक ले सकते हो। सब्सक्राइब फॉर मोर गाइज।